आर्यानु देसी फूड चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाएंगे पालक के पत्तों की पकौड़ियाँ। सबसे पहले मैंने ये पत्ते धो लिए हैं, बेसन ले लिया, इसमें नमक मिर्च हल्दी सब मिलाते हैं और इसका एक अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे। नमक गिर गया है, ये हमारा हल्दी पाउडर हो गया। हल्की सी मिर्च डालते हैं और इसमें थोड़ा सा पानी मिला लेंगे। तो हम इसे एक एक पत्ते पर चिपकाएंगे बेसन को। और ये देखिए पालक की क्रिस्पी क्रिस्पी पकौड़ी बनकर तैयार है। खाने में मज़ा ही तो आ जाएगा। वाओ, बढ़िया। ऐसी ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।